तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग जानते हैं टिकटॉक यहाँ पर काफ़ी पॉपुलर हो चुका है फ्रेंड्स। हम भी चाहते हैं उस पर अपना वीडियो अच्छा खासा बनाए क्योंकि हम पॉपुलर हो जाए, नाम कमा लें। तो फ्रेंड्स उसके लिए सोचते थे फ्रेंड्स यहाँ पर पहला टॉपिक क्या आता है फ्रेंड्स उस पर कि मैं अपना अच्छा वीडियो बनाऊँ, वीडियो की क्वालिटी काफ़ी अच्छा कर लूँ। तो फ्रेंड्स हमें पहले फ्रेंड्स सोच में आता है कि मैं एक DSLR ले लूँ जिससे हमारा बैकग्राउंड ब्लर हो जाए फ्रेंड्स, यहाँ पर अच्छा खासा उससे वीडियो बन जाए और हमारे अच्छे खासे वहाँ पर लाइक और व्यू आ जाए। तो फ्रेंड्स सोचते हैं बस यही फ्रेंड्स सोचते हैं कि मैं उसे परचेस करना चाहिए या उसकी मैं क्वालिटी फ्रेंड्स यहाँ पर लेंस के बारे में बात करें फ्रेंड्स। यहाँ पर लेंस देखिए हमारे साथ है, तो मैं इसी के बारे में बात करूँगा फ्रेंड्स आप इसे परचेस करें या ना करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बता दें ये फ्रेंड्स बहुत कम बजट का है जो कि फ्रेंड्स आपको 400 रुपये तक मिल जाता है फ्रेंड्स यहाँ पर। और एक आता है 700-800 फिर 2000 तक भी आता है जो कि उनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, वो बजट वाले लेते हैं मतलब जिसके पास बजट होता है। तो फ्रेंड्स हम सब बात अगर बजट नहीं है तो फ्रेंड्स इससे ले सकते हैं जो कि फ्रेंड्स आपको मिल जाता है। फ्रेंड्स मैं स्नैपडील से परचेस किया फ्रेंड्स 400 रुपये कुछ का, तो फ्रेंड्स आप वहाँ से ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसी के बारे में बात करें। वीडियो मैंने वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक कीजिए, शेयर करिए, चैनल नया है तो चैनल सब्सक्राइब बेल को प्रेस कर लीजिए। फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसे मतलब परचेस करने का रीज़न ये होता है कि हम अपना क्वालिटी मतलब अच्छा बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको बता दें जूमिंग करने के लिए आपको मिल जाता है फ्रेंड्स यहाँ पर तो फ्रेंड्स यहाँ पर बता दो फ्रेंड्स इतना भी अच्छा नहीं कि काफ़ी अच्छा क्वालिटी दे सकता है। तो फ्रेंड्स आपको मैं इसकी अनबॉक्सिंग पहले करके दिखा तो फिर इसके बारे में बात करना। तो फिर अनबॉक्सिंग वीडियो आप लोग देख लीजिए। मैं यहाँ से इसे अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं ब्लेड से यहाँ पर इसे स्टोर कर रहा हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए बिल मिल जाता है स्नैपडील का। तो यहाँ पर आप सब देख सकते हैं यहाँ पर हमारा बिल हो चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ से फिर अंदर मिल जाता है एक बॉक्स, यहाँ पर इस बॉक्स अंदर है हमारा लेंस। तो फ्रेंड्स इसे मैं यहाँ से लेफ्ट करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ से ओपन करता हूँ तो फ्रेंड्स यहाँ पर शायद हाँ फ्रेंड्स यहाँ पर ओपन हो जाए। फ्रेंड्स शायद एक और बॉक्स है फ्रेंड्स यहाँ पर वाइट कलर मिल जाता है मोबाइल फ़ोन टेलीस्कोप। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं इसे भी ओपन करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ से मैं सिंपली से ओपन कर यहाँ पर फाइनली यहाँ पर हमारा लेंस मिल चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए लेंस दिख गया है। तो यहाँ पर एक कपड़ा मिल जाता है उसके लेंस को साफ करने के लिए फ्रेंड्स इसे साइड रखते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर इसकी देखते हैं यहाँ पर एक क्लिप मिल जाता है जो अपने कैमरे के सामने क्लिप लगा के इसमें जो आसानी से लगा सकते हैं। तो फिर यहाँ पर इसे रब करना है फ्रेंड्स। यहाँ पर फिर इसमें देख तो फ्रेंड्स जैसे कि अनबॉक्सिंग वीडियो भी देख लिया तो आपने तो फिर इसका मैं वीडियो क्वालिटी और फोटोज क्वालिटी सब दिखा देता हूँ। मैं टिकटॉक का भी वीडियो इसको मैं आपको दिखाता हूँ इसका क्वालिटी क्या है टिकटॉक पर। तो फ्रेंड्स आप टिकटॉक का सब वीडियो हमारा देख लीजिए और क्वालिटी भी देख लीजिए। मैं फिर फ्लोर पे नाचूं टाप टाप के जिंदगी के सारे दिन जी रखे हैं 1 जमा 2 जमा 3 जमा 4 बस इतने ही पैग मैंने पी रखे हैं। मैं तो कभी नहीं रुकता किसी के आगे ना झुकता मेरा गाया हुआ गाना लाखों में बिकता। तो आपने टिकटॉक वीडियो यहाँ पर देख लिए। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ जूमिंग करके दिखा था वीडियो रिकॉर्डिंग। फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बहुत दूर खड़ा हूँ क्योंकि यहाँ पर एक घर है जो कि बहुत पास दिख रहा है। फ्रेंड्स यहाँ पर पेड़ दिखाता हूँ नीम का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये सब यहाँ पर अच्छा क्वालिटी आ रहा है जो कि यहाँ पर जूमिंग के लिए एक मस्त है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैं अपना बाइक ले रहा हूँ ऊपर से छत पर से ले रहा हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ से मैं इसका यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स बहुत जूमिंग हो रहा है। तो फ्रेंड्स इसका रियल फाइनल देख सकते हैं फ्रेंड्स मैं बहुत दूर था जो कि बहुत अच्छे से जूम हुआ था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं आप भी देख सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं जूम करता हूँ अपने मोबाइल से तो फ्रेंड्स यहाँ पर फट जाता है। तो फ्रेंड्स मैं अपना वो बाइक दिखाया जो कि फ्रेंड्स मैं अभी जूम किया था उससे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर लेंस देखिए अच्छा बड़ा दिख रहा था पर अब नहीं। देखिए यहाँ पर क्वालिटी ठीक ठाक ही था पर इतना भी अच्छा नहीं है कि मतलब क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। हम फ्रेंड्स ज़्यादा एक करके फ्रेंड्स क्या करता है जूमिंग ज़्यादा कर देता है फ्रेंड्स। यहाँ पर जूमिंग करने यहाँ पर फ्रेंड्स इसमें कम मतलब होता नहीं फ्रेंड्स। यहाँ पर दिए रोटेट करने फ्रेंड्स क्या होता है ब्लर और फोकस करने के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इतना भी अच्छा नहीं। तो फ्रेंड्स अगर अच्छा लगेगा तो फ्रेंड्स इसे परचेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स आपका डिस्क्रिप्शन लिंक वहाँ जाके डाल के आप इसे परचेस कर सकते हैं। बस फ्रेंड्स यही कुछ बात करती है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक कर दीजिए शेयर कर दिएगा। हमारे चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन